हेलो दोस्तों, आज जब हम अपने कीचड़ वाले खेत में रोटावेटर चला रहे थे, पहले तो हमारा ट्रैक्टर आराम से खेत को जोत रहा था। उसके बाद जैसे ही हमने ट्रैक्टर को थोड़ा सा अंदर किया, वहां पर एक गड्ढे में अपना स्वराज बैठ गया और काफी कोशिशें से भी नहीं निकला। उसके बाद हमने निशु भाई के छोटे भाई रोहित से कहा कि भाई का टोचन किंग लेकर आओ। थोड़े टाइम में रोहित भाई हमारे पास भाई का टोचन किंग लेकर आ गए। टोचन लगाने से पहले आप भी निशु भाई के फैन हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। भाई ने टोचन लगाया और एक झटके में ट्रैक्टर बाहर था।